क्या आप इन्हेलर की आदत से परेशान हैं? तो ये आयुर्वेदिक उपाय अपनाइए, पूरी तरह नेचुरल और असरदार। सुबह खाली पेट 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच त्रिफला चूर्ण मिलाकर पिएं। दिन में 2 बार आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच शहद मिलाकर लें। इससे फेफड़ों की सूजन कम होगी। रोज 5 तुलसी की पत्तियां और 1 चुटकी काली मिर्च चबाएं। ये बलगम साफ करेगा। साथ ही रोज 15 मिनट अनुलोम विलोम और भस्त्रिका प्राणायाम जरूर करें। लगातार 3 से 6 महीने इन उपायों को अपनाएं। इन्हेलर की जरूरत धीरे धीरे खत्म होने लगेगी।